देन इसको क्लोज करने के लिए यहाँ पे एक बटन दिया गया है। यार बहुत स्मार्ट लगा मुझे। यार फ्रंट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो आप इसकी लुक्स देखेंगे ना, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट डिज़ाइन है, काफ़ी ज़्यादा एलिगेंट और प्रिटी लग रहा है। देन यहाँ पे इसकी जो ग्रिल है उसमें बहुत ज़्यादा सिंप्लिसिटी मेंटेन की गई है, पूरी क्लोज है। वैसे भी ईवी व्हीकल है तो इसको ज़रूरत भी नहीं है। देन आपको यहाँ पे फ्रंट वाला कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके अगर आप हेडलैम्प्स देखेंगे बहुत ज़्यादा सुंदर है यार। यहाँ पे आपको ड्यूल फंक्शन DRLs मिलते हैं। पहले तो इंडिकेटर और DRS दोनों का ही वर्क परफॉर्म करते हैं। देन आपको यहाँ पे कंप्लीट LED सेटअप